दोस्तों आपको भी सुनकर ये अजीब लगेगा कि भारत में एक ऐसा राज्य है जहां अभी तक ना तो कोई रेलवे लाइन पहुंची है और ना ही वहां पर कोई ट्रेन चलती है। आप में से बहुत से लोगों को यह बात मालूम होगी, लेकिन कई लोग ऐसे भी होंगे जो आज तक नहीं जानते होंगे। तो आइए जानते हैं, उससे पहले आपका अपना चैनल द ट्रेन फैक्ट को जरूर सब्सक्राइब कर लेना। दोस्तों भारत के ट्रेनों में हर रोज लाखों लोग सफर करते हैं और आपने भी जरूर किए होंगे। और भारतीय रेलवे देश के कोने कोने तक पहुंच भी चुका है, लेकिन एक ऐसा राज्य है जहाँ कोई भी रेल नेटवर्क नहीं है, लेकिन वहाँ पर काम चल रहा है। उम्मीद है कि 2024 तक इस राज्य में भी रेल सेवा को शुरू कर दी जाएगी और इस राज्य का नाम सिक्किम बताया जा रहा है। क्या यह जानकारी आपको पहले से मालूम था? कमेंट में यस या नो लिखकर जरूर बताना।